ऐसा नहीं करना है वरना आपके जॉइंट्स घिस जाएंगे। हमने भी ऐसा ही सुना है ना। देखो, हमारे जॉइंट्स के बीच में होता है साइनोवियल फ्लूइड जो बेसिकली हमारे जॉइंट्स को लुब्रिकेट करता है। इसी फ्लूइड के अंदर होते हैं एयर बबल्स। जब भी हम हमारे फिंगर्स को स्ट्रेच करते हैं या नकल्स को क्रैक करते हैं तो वहां पर वो बबल्स बर्स्ट होते हैं और इसी वजह से वो साउंड आता है। तो अब अगर आपको कोई भी बोले ना कि आपको आर्थराइटिस हो जाएगा, आपके जॉइंट्स घिस जाएंगे या आपके जॉइंट्स में प्रॉब्लम हो जाएगी, तो उनको ये वीडियो शेयर करें।